for nature, pray for nature, pray for nature. प्रणाम, मैं हूं स्वामी शिवम हंस। आज का विषय है प्रकृति ही औषधि है। प्रकृति सदैव से ही औषधि रही है। प्रकृति में जीने वाला व्यक्ति, प्रकृति में रहने वाला व्यक्ति, प्रकृति में विचरने वाला व्यक्ति कभी भी रोगग्रस्त नहीं होता। सदियों से हमारे ऋषियों और मुनियों ने इसका प्रमाण दिया है कि जो भी प्रकृति में विचरता है, जो भी प्रकृति में रहता है, वो हमेशा रोगों से कई हजार गुना दूर रहता है। रोग हमें होते ही क्यों हैं? रोग हमें इसलिए होते हैं क्योंकि हम जैसे ही प्रकृति से टूटते हैं तो वैसे ही हम रोगों से ग्रसित होना शुरू हो जाते हैं। हमें रोज उठना चाहिए सुबह 5 बजे, हम उठते हैं 8 बजे। हमें रोज भोजन करना चाहिए दोपहर को 12 बजे, मगर हम लोग करते हैं 2 बजे। रात को शयन हमें करना चाहिए 8 बजे, तो हम शयन करते हैं 12-1 बजे। तो हम सुबह से ही प्रकृति के खिलाफ चलना शुरू हो जाते हैं। और जैसे जैसे हम प्रकृति से टूटते हैं, जैसे जैसे हम प्रकृति का तिरस्कार करते हैं, वैसे वैसे ही हम रोगों के शिकार होते हैं। हमें रोगी कोई और नहीं बनाता, हम खुद ही रोगी होते हैं। हमारा रोग हमारी खुद की देन है और हम स्वस्थ भी खुद ही हो सकते हैं। उसमें किसी औषधि की आवश्यकता नहीं है, कोई दवाई की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ प्रकृति में विचरना, प्रकृति में रहना, प्रकृति के साथ एकाकार होना ही सबसे बड़ी चीज है। अगर आप प्रकृति के साथ जुड़ते हैं, उसके साथ जीना सीखते हैं, उसके साथ प्रेम करते हैं, उसके साथ शिष्टाचार से रहते हैं, उसका कोई नाश नहीं करते, उसे दूषित नहीं करते, तो आपकी आयु और ज्यादा बढ़ती है। एक पेड़ को काटने वाला व्यक्ति कम से कम अपनी उम्र के 2 साल कम कर लेता है। तो प्रकृति से जो व्यक्ति टूटता है या प्रकृति को दूषित करता है, वो हमेशा रोग का कारण बनता है, रोगी होता है, और उसके बाद उसकी मृत्यु भी बहुत बुरी तरह से होती है। इसलिए प्रकृति ही औषधि है। प्रकृति के साथ जो जुड़ता है, प्रकृति के साथ जो रहता है, वो हमेशा अपनी आयु को जीकर और अपनी अवस्था को जीकर बड़े आनंद से इस जीवन की यात्रा को करता है और हमेशा रोगों से दूर रहता है। इसलिए मित्रों, सबसे बड़ी एक ही बात है कि प्रकृति ही औषधि है। अगर हम प्रकृति में विचरें, प्रकृति में रहें, प्रकृति का निरादर ना करें, प्रकृति से प्रेम करें, तो हम बड़ी आनंद का जीवन जी सकते हैं। प्रणाम। Pray for